पान खाना किसको पसंद नहीं, खासकर मीठा पान बच्चों से लेकर मम्मी तक खाती है। पान पत्ता में सबसे पहले कत्था जरूर डाला जाता है, लेकिन कत्था होता क्या है, कहाँ से ये बनता है, ज्यादातर लोगों को मालूम नहीं। तो चलिए बताते हैं। उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। असल में कत्था खैर के पेड़ के तना को उबालकर बनाया जाता है और ज्यादातर ये पेड़ यूपी, बिहार, राजस्थान, गुजरात और हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। दोस्तों, कत्था खाने के अनेकों फायदे हैं, जैसे मुंह के छाले से राहत देना, पाचन ठीक करना, कब्ज ठीक करना और यहाँ तक कि खांसी भी ठीक करना। आज के लिए बस इतना ही। स्टे हेल्दी।